असा पहुंच गए सही बेरी दे उत्ते देख सकते हो गाइस। ये बेरी है दुबई दा नाम सुनिया से दुबई आज पहली दफा वेंदा वे पैसे दे दे कियो जी लोग हैं थोड़े बदले ऐसा दा मिलाप रहा है वे चाचा दुबई में मजा आंदा पे ओए डाढा मजा आंदा वे भतीजा कई हो जी दुबई घिने भेज बंदा दा बंदा इता कुत्ता नहीं लबदा चाचे दी हालत देखो। ओए होए बड़ी औखी जाए भतीजा ए तो देखो देख उड़ देख। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन ता क्या हाल चाल है गाइस। आज असा वेंदे पैसे दुबई दा ना ता सुनिया से दुबई दा असा हाली ताई विजिट करना कीता से ते मेरे नाल मेरा चाचा ही मौजूद है। असा स्पेशल आज मोटरसाइकिल दे वेंदे पे सही चाचा वेंदा पे दुबई जी हां सही बिल्कुल वेंदे पे असा लोग ता हवाई जहाज ते वेंदे न असा आज मोटरसाइकिल ते वेंदे पे दुबई। वाह जी वाह वाह दे असा वेंदे पे सही दुबई जसों दे उत्ता पता लगदी दुबई किवें हुंदा है ना। चलो सही चलो वेंदे पे दुबई तो माशाल्लाह असा आगे से हुन असा कश्ती दे जरिए दुबई वेंदे पे सही। हुन कश्ती दे बासों ते उथा यानी दुबई पहुंचूं ते सारे नाल मोटरसाइकिल भी है पिया है। देखो ये मोटरसाइकिल ऐसा छकदे वेंदे पे ये पहली दफा दुबई वेंदे पे भतीजा अगे ना सुनदे आसे आज वेंदे पे खुद। अच्छा तुसा क्या सुनिया दुबई दा माहौल वीआईपी होंदे? हां सुनिया तई वैसे हुन जुल्फों दे पता लगसी असा पहुंच गए सही बेरी दे उत्ते देख सकदे हो गाइस। ये बेरी है ते हाली तई तैयार करन थे उथई वैसों ते सारे जेरा ना बंदे बैठे चाचा ही बैठे साडा वहां चाचा चौकी दे रहे पता नहीं भतीजा बैठे मला ओ सीधे जुल्फों कियामत तोनी ना आवे सब बैठे रहो। देखो सही हूं देखो चाचा बड़ा गुस्से च चाचा सही भी है जी बांधे पे हैं सही बांधे पे हां से और ऐसा सही पहली कश्ती तो लत्ते से उन बी कश्ती दे बांधे पे से दुबई वास्ते हाली दुबई नहीं आया देखो चाचा गया करे। हाँ चाचा दूसरी कश्ती दे बह गई नहीं भाई है ऐसा दा मिलाप रहा है वे चाचा ये खड़ी जी में को हाँ तो छोड़ दे किते ही नहीं वेंदा तू आगे हां हुन आगे ले भतीजा ओ आगे से लग रही बड़ा सफर है ये दाली कशा सफर कहनी ऐसे ही आगे से दुबई आगे से दुबई दे यार आधे बड़े बड़े बिल्डिंग होंदे ने कितना दुबई तो देते हैं दुबई क्या है असें आगे से दुबई पहुंच गए थे। चाचा तू हुन में को ए दस दुबई किथा है यार जहर के यार ई में हुंदे दुबई भतीजा सा सुन जा से वजा बिल्ड गांव से इथा ता एक बंदा ही काई नहीं ये तो यक्का जंगल ई में हुंदे दुबई यार ई में तू ओए होए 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 यार ये क्या यार से को तो बिल्डिंग नजर ही नहीं आंदी भाई। देखो ये सारा ये दुबई है वैसे ही ये दुबई दा इलाका है लेकिन यक्का देहाती इलाका है भतीजा किथा है दुबई ई में हुंदे दुबई। चाचा दुबई में मजा आंदा पे ओए डाढा मजा आंदा वे भतीजा कई हो जी दुबई घिने भेज बंदा दा बंदा इता कुत्ता नहीं लबदा सा तू आनी वजा बिल्ड गांव नन इता दा बंदा ही जाहिर कहनी की हो जी दुबई है यार भतीजा तू केड़े पासे घिने सा यार दुबई बड़ा मशहूर है। दुबई में को कहा मैं तरीफा सुनिया सही दुबई है सारे नाल है सारे इलाके दे बिल्कुल नाल मैं यार लोग जहाजें दे वेंदे दुबई ते सारे घर दे नाल किथों दा दुबई आ गए असा के चलो आंदे चेक ता करो लेकिन दुबई यार इता बिल्डिंगा नजर ही नहीं आंदे पिया इता दे सारे कच्चे घर कच्चे मकान हैं देख इतने लोग देहाती हैं छोरे सीधे साधे लोग हैं भतीजा देख इना होंदे दुबई पता नहीं यार की हो जी दुबई है तू घेन नहीं सकू अपने आप को ही यानी जुल्म कितने से दुबई आ दे इतना है यार छोटी छोटी बस्ती है ते पता नहीं क्या आदमी बिल्ड गांव वगैरह आनते चाचे दी हालत देखो बड़ी औखी जाए भतीजा ए तो देखो देख उड़ देख ते छपरी ते कड़ियां ए दुबई है चाचा ये दुबई नहीं है दवाई है बेटे से आधा दुबई फेर दे हाय हाय हालत बहुत थक गई है। देखो सही सारे जुतियां ही चेक कर सकते हो देखो ये जुतियां में सारे ओए होए होए चाचा सही तू सुना हाल भतीजा ना पूछ हाल औखा करवाइयो शहर जो बदे रहो चंगा तू दुबई के नहीं साको फेर यक्का देहात है देख चाचे दे जुत्ती चेक कर देखो हां कई हाल नहीं भतीजा तू सब कोई नहीं ते दुबई लोग अदन सा दुबई वेंदे से ओ क्या रोला होंदे ओ बिया दुबई है भतीजा ओ दुबई बिया है ओ किवें ओ ए नहीं ओ उडे जिथा बारिशां थन अच्छा ओ दुबई बिया है ए बिया है। हां चाचा हुन अगू दे सफर करने नहीं करना भतीजा हुन मैं थक गया मैं कोई सफर नहीं करना मेहरबानी कर मेरे को वापसी घेन जो जितू घेन नहीं उठई घेन जो
ਹੁਣ ਅਸਾਂ ਦੁਬਈ ਦੀ ਸੈਰ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਾਲ ਜਿਹੜਾ ਥੇ ਨਾ ਚਾਚੇ को पता है ओए भतरीजा ना पूछा दे थी गर्मी आज मेरे को मरवाई ਇਹ ਹੁਣ ਸਾਡੀ ਬੇਰੀ ਆਈ ਕਰੀ ਅਸੀਂ ਅਸਾਂ ਹੁਣ ਵਾਪਸੀ ਵੇਂਦੇ ਪਏ ਆ ਬਸ ਅੱਜ ਕਲੇ ਬਾਅਦ ਆਸੇ कहे ना सही हुन कहना होसा ਅਸੀਂ ਅਸਾਂ ਬਾਂਦੇ ਪਏ ਸੇ ਸਹੀ ਕਸ਼ਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਤੇ ਚਾਚਾ ਸਹੀ ਬਸ ਬਿਆੰਦੇ ਪਏ ਨੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਇਹ ਸਾਰੀ ਬੇਰੀ ਹੈ ਤਿਆਰ ਥੀ ਗਈ ਹੈ ਚੱਲ ਵੇ ਚਾਚਾ ਬੈ ਵੇ निकाल जान एक मोटरसाइकिल है ਹੋ ਗਈ ਖਰੀ ਹੁਣ ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੱਦੇ ਤੇ ਬਲਾਏ ਸੇ ਕੁਛ ਆਵੇ ਸੀ ਕਿਵੇਂ हां भतरीजा थकवा मारी आज मेरे को अल्लाह दी कसम ਬਹਿ ਗਏ ਸੇ ਸਹੀ ਇਹ ਸਾਰੇ ਜਵਾਨ ਹੈ ਮਲਾ ਉਹਨੇ ਗੱਡੀ ਚ ਕਹਿੰਦਾ ਪਏ ਇਹ ਬੇਰੀ ਸਹੀ ਵੇਂਦੀ ਪਈ चाचा ही बैठे तले ये देख लो ਹਾਂ ਇਹ ਚਾਚਾ ਕਿਹੜਾ ਹੈ आपने तो बड़ा ਬੜਦੀ ਪਈ ਹੈ दूसरी बेड़ी वो खड़ी है ਹੈ वो दिखा दूसरी बेड़ी दूजी ਦੂਜੀ ਬੇਰੀ दिखाओ। ਇਹ ਦੂਜੀ ਬੇਰੀ ਹੈ देखो ये फूट होने पे ਫੂੰਟ ਵੇਂਦੇ ਪਨ ਭੂੰ ਹੈ ਨਾ ਮੂੰਹ ਫੂੰਟ ਵੇਂਦੇ ਪਨ ये सारी कश्ती ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹਨੇ ਵੇਦੀ ਪਈ ਅਸੀਂ सिस्टम कर दिया ਹੈ नवा सिस्टम कर दिया ਨਵਾਂ पेट्रोल दी system। बच्चा ते ना इंदे पेट्रोल दी बच्चा ते हर चीज डीजल दी असल से हुन वैसी पई है वैसी भाई आराम ना हाय चाचा तो रोल के सही ये बहुत रोल के से यार असल से ना सुनया भी दुबई च वड्डा ये तो इवें हुंदे दुबई कोई हाल कहनी पर रोल दिते हुए ऐसा हुन सही अस अपने शहर आ गए से ये देख सकदे वे सही साडा शहर है देखो भाई जान बैठे ये शहर सुल्तान दा साडा शहर है सही अस आ गए से ते हुन बहुत थक गए से हुन अस घर वेंदे से कोई खाना शाना खांदे से तो उम्मीद काफी है तो आज दा विला साडा अच्छा लग्या होसी तो मिलदे से इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग दे नाल अपना बहुत ज्यादा ख्याल रखो थैंक यू सो मच अल्लाह हाफिज।